अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हूं मोहम्मद आसिम और आप देख रहे हैं आसिम EFI ऑटो एंड की प्रोग्रामिंग यूट्यूब चैनल। फ्रेंड, ये लैंड क्रूज़र गाड़ी है, 2009 मॉडल है और इसमें ये DTC आ रहे हैं। P1603 इंजन स्टिल हिस्ट्री, P1604 स्टार्टेबिलिटी मॉल फंक्शन और P1605 रफ आइडलिंग। DTC क्लियर करते हैं। नो डायग्नोस्टिक ट्रबल कोड। इंजन ऑफ करके दोबारा स्टार्ट करते हैं। गाड़ी में प्रॉब्लम ये है कि जैसे ही एक्सीलेट करते हैं गाड़ी का RPM बढ़ने के बजाय डाउन हो जाता है और फिर डाउन होकर फिर अप होता है और गाड़ी ब्लैक स्मोक भी दे रही है। मिसिंग करके फिर गाड़ी दोबारा RPM लेती है। स्पार्क प्लग इसके ब्लैक है, बाकी भी निकाल के चेक करते हैं। ये इसके चारों प्लग निकाल लिए हैं, चारों प्लग फुल ब्लैक है। मज़ीद चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। मास एयर फ्लो सेंसर है ये। फ्रेंड, इसके फ्यूल इंजेक्टर निकाल लिए हैं और फॉल्ट हमने ट्रेस कर लिया है। और ये इसका फ़िल्टर है। ये इसका पेट्रोल फ़िल्टर है, इसको भी खोल लिया है। और ये आप देख सकते हैं कि इसमें पेट्रोल की जगह डीजल डला हुआ है। इसमें डीजल मिक्स हुआ हुआ है, जिसकी वजह से गाड़ी ये प्रॉब्लम कर रही थी। और गाड़ी वालों को पता ही नहीं है कि इसमें डीजल डला हुआ है, क्योंकि उन्होंने इसमें i-octane भी डलवाया है बाद में और वो मिक्स हो गया, जिसकी वजह से गाड़ी चल तो रही थी लेकिन ये प्रॉब्लम इनको फेस करनी पड़ रही है। हमने इसका फ्यूल इंजेक्टर खोल के और सारी लाइनें इसकी वॉश करेंगे अब, और इसके टैंक में भी जितना डीजल और पेट्रोल मिक्स हुआ है वो भी सारा खोलेंगे और खोल के इसको निकालेंगे। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ये फ्रेंड इसकी मैनिफोल्ड की कंडीशन है। बहुत ज़्यादा डस्ट है, इसको भी हम क्लीन करेंगे। फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर मशीन में लगा दिए हैं। इनमें जो भी डीजल वगैरह होगा वो क्लीन हो जाएगा और इंजेक्टर क्लीन हो जाएंगे, और साथ में इंजेक्टर की हेल्थ भी चेक हो जाएगी। अब हम इसकी लीकेज चेक करते हैं। इंजेक्टर ओके हैं हमारे, इंजेक्टर ओके हैं, इंजेक्टर की लीकेज नहीं है। इसी को क्लीन करके लगाएंगे। ये इंजेक्टर हमने क्लीनिंग पे लगा दिए हैं, ये क्लीन होंगे और उसके बाद हम गाड़ी में फिट करेंगे।
ये फ्रेंड इसका फ़िल्टर चौक हुआ है बिल्कुल, इसको हम अच्छी तरह क्लीन करेंगे। ये जी माशाल्लाह इसकी टैंकी तार के इसमें से पेट्रोल निकाल दिया है और सारी क्लीन कर ली है। अब इसको लगाएंगे और नया पेट्रोल डालेंगे। जी फ्रेंड, हमारा सारा काम मुकम्मल हो गया है। फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर मशीन में वॉश करके लगा दिए हैं और स्पार्क प्लग अल्ट्रासोनिक में क्लीन करके लगा दिए हैं। एयर फिल्टर न्यू डाल दिया है और सारी सेटिंग ओके कर दी है। गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। गाड़ी माशाल्लाह क्लियर हो गई है, आरपीएम भी प्रॉपर ले रही है। वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़।